अस्सलाम वालेकुम जी। प्रॉपर्टी हेल्प रियल एस्टेट कंसल्टेंट के यूट्यूब चैनल से आपका होस्ट उमैर शबीर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो एक नए प्रोजेक्ट के साथ। आज इस वक्त हम मौजूद हैं ईस्टर्न एक्सटेंशन के अंदर बहरिया ऑर्चर्ड फ़ेज़ 1 में, और यहाँ पे आज आपको दिखाएंगे कि बहरिया ऑर्चर्ड फ़ेज़ 1 के अंदर जो क्यू लिंक्स ने प्रोजेक्ट्स दिए थे ईस्टर्न विलास के हवाले से, ईस्टर्न एग्जेक्टिव और जितनी भी डील्स थी, थोड़ा सा आपको गाइड करेंगे और बताएंगे कि आज डेवलपमेंट की, कंस्ट्रक्शन की क्या अपडेट है। आने वाले नए नाजरीन से मेरी गुजारिश है कि यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, ताकि आपको अगर लाहौर शहर के अंदर घरों के हवाले से कोई मालूमात चाहिए या आप ऑलरेडी बहरिया ऑर्चर्ड ईस्टर्न विलास में या ईस्टर्न एग्जेक्टिव में प्लॉट बाय कर चुके हैं या घर बाय कर चुके हैं इंस्टॉलमेंट पे, तो आपको उसकी थोड़ी अपडेट घर बैठे मुहैया हो सके, तो उन नाजरीन के लिए ये आज की वीडियो ख़ास तौर पे बनाई गई है जिन लोगों ने हम लोगों से ईस्टर्न विलास में बाय किए थे घर, और वो वक्तन फ़वक्तन हमसे गुजारिश कर रहे थे कि आज हमें अपडेट किया जाए कि घर जो है वो कब बनना शुरू हो जाएंगे, एग्जैक्टली कब इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाएगी। तो उन लोगों के लिए मैं बताता चलूँ कि ईस्टर्न विलास के अंदर ये जो घर है लास्ट ईयर इसकी जो है प्रॉपर बुकिंग हुई थी। 70 लाख में ये घर था, 69,90,000 में तकरीबन ये घर की बुकिंग की गई थी, और एक साल तकरीबन गुजरने को आया और आज जो है कंस्ट्रक्शन इनकी शुरू हो चुकी है। आज ये पहली ईंट रखी गई है यहाँ पे, डिमार्केशन के बाद इनका लेआउट आज बनाया जा रहा है और ऑफिशियली क्यू लिंक्स ने इन घरों की जो कंस्ट्रक्शन है आज स्टार्ट कर दी है। स्टार्ट में ये तकरीबन 6 घर की बेल्ट है वो आज बनाएंगे, ताकि 6 घर इकट्ठे एक साथ तैयार होने शुरू हो जाएंगे, और इसी तरह घरों की तामीर का सिलसिला आज से इंशाल्लाह ताला ऑनवर्ड शुरू हो चुका हुआ है। वो लोग जिन्होंने ईस्टर्न विलास हमसे बाय किए थे और उन लोगों की जो है वो सवालात थे कि ईस्टर्न विलास की जो डेवलपमेंट है, कंस्ट्रक्शन है, वो किस वक्त स्टार्ट होगी, उन लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी वाली बात है कि आज क्यू लिंक्स ने ये घर जो है तामीर करना शुरू कर दिए। इंशाल्लाह ताला यहाँ के जो तमाम घर हैं वो आगे कुछ ही अरसे में मुकम्मल हो जाएंगे, और उन लोगों के लिए मैं बताता चलूँ जो लोग यहाँ पे बाय कर चुके हैं, तकरीबन 400 से 500 घर यहाँ पे तकरीबन क्यू लिंक्स ने बुक किए थे, और जो कि तामीर का सिलसिला अब शुरू हो चुका है इंशाल्लाह ताला, और कुछ ही अरसे में ये घर आपको मुकम्मल करके आपके हैंडओवर कर दी जाएंगे। और ईस्टर्न विला की अगर लोकेशन की थोड़ी बात करें तो बेसिकली बहरिया ऑर्चर्ड फ़ेज़ 1 के अंदर जो ईस्टर्न ब्लॉक है उसके अंदर ये ईस्टर्न एक्सटेंशन में यहाँ पे ये डील मुतारिफ़ करवाई गई थी। बेसिकली ईस्टर्न ब्लॉक के अंदर तकरीबन 1000 फैमिलीज़ आबाद हैं और ऑलरेडी एक बड़ा अच्छा एनवायरनमेंट है रिहाइश का। ठीक है, जितना भी आप ये एरिया मेरे सामने देख रहे हैं, डेवलपमेंट यहाँ पे हो चुकी है, नई डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं। ये सारे घर जब यहाँ पे शुरू हो जाएंगे क्यू लिंक्स के जो प्रोजेक्ट के, तो इंशाल्लाह ताला एक अच्छा रहने का जो माहौल है वो बन जाएगा। बहुत ही कम अरसे के अंदर इंशाल्लाह ताला ये घर तैयार हो जाएंगे। क्यू लिंक्स बड़ा ही शानदार डेवलपर हैं बहरिया के, ऑलरेडी इन्होंने 4 से 5 विलास की डील बहरिया ऑर्चर्ड के अंदर भी दी है, और बहरिया टाउन के अंदर भी इनकी जो है कमर्शियल के हवाले से बड़ी अच्छी सरगर्मियाँ हैं, बहुत अच्छे इन्होंने डेवलपमेंट का जो है काम किया है। तो बहरिया टाउन हमेशा से अपने जो डेवलपर्स हैं क्यू लिंक्स, इनके काम को हमेशा से सराहता है, और हमारी भी कोशिश होती है कि हमारे जितने भी डेवलपर्स हमारे साथ अटैच हैं या बहरिया के अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं, इंक्लूडिंग लाहौर के अंदर जितनी भी अच्छी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, उनको सबसे पहले आपको उसके बारे में बताया जाए। तो ये आज पहला दिन है जब ईस्टर्न विलास की यहाँ से आज डेवलपमेंट स्टार्ट हो चुकी है। जो लोग बड़े मुंतज़िर थे कि ईस्टर्न विलास की जो है वो डेवलपमेंट कंस्ट्रक्शन कब से स्टार्ट हो जाएगी, तो इंशाल्लाह उन लोगों के लिए खुशखबरी की बात है कि आज इंशाल्लाह जो शुरुआत हो चुकी है, आप लोगों को बहुत ही कम अरसे में आप अपने घर के मालिक बन जाएंगे। और ईस्टर्न विलास के साथ साथ ईस्टर्न एग्जेक्टिव विलास भी इसी जगह पे मुतारिफ़ करवाए गए थे। जो मेन आपको ग्रैंड मॉस्क नज़र आती है बहरिया ऑर्चर्ड फ़ेज़ 1 के अंदर, वहाँ से कनेक्ट करता है 80 फुट रोड के साथ, जो मेन आपकी ग्रैंड मॉस्क से यहाँ पे जो रोड आती है ईस्टर्न एग्जेक्टिव और ईस्टर्न विला के साथ आपको कनेक्ट करते हैं। क्यू लिंक्स के बाकी प्रोजेक्ट्स की बात करें तो इससे पहले सफारी होम्स हैं, जैस्मिन होम्स हैं, और ईस्टर्न विला, ईस्टर्न एग्जेक्टिव, और इसके साथ साथ ओवरसीज़ विलास की डील भी यहाँ मुतारिफ़ करवाई गई थी। इनमें से जो जैस्मिन होम्स है, सफारी होम्स हैं, ऑलरेडी उनकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो चुकी है। उसके बाद जो नंबर आता था ईस्टर्न विला का,
तो लोग मुंतज़िर थे। थोड़े से ताख़ीर के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अब इनका फाइनली काम शुरू हो चुका हुआ है। तो नाज़रीन 69,90,000 में ये डील मुतारिफ़ करवाई गई थी। इतने कम प्राइस के अंदर लाहौर शहर के अंदर घर का ख्वाब देखना एक बहुत ही नामुमकिन चीज़ थी, जिसको क्यू लिंक्स ने मुमकिन किया। और अभी भी आप अगर लाहौर के अंदर डिफरेंट एरियाज़ के अंदर सर्वे करें तो इतनी कम प्राइस में 5 मरले का डबल स्टोरी घर बाय करना नामुमकिन सी चीज़ लगती है। लेकिन क्यू लिंक्स ने उन तमाम लोगों के लिए जो कम प्राइस में अपना घर लेना चाह रहे थे, उन लोगों के लिए ये ख्वाब एक ताबीर की शक्ल में उन लोगों के लिए पॉसिबल कर दिया। तो इसके बाद अगर आप लाहौर शहर के अंदर किसी भी इस तरह के प्रोजेक्ट में इंटरेस्टेड हैं तो आप कमेंट बॉक्स में उसका ज़िक्र ज़रूर कीजिएगा, हमारे साथ हमसे शेयर करें ताकि हम लोग आपको उसके बारे में गाइड कर सकें। बाकी अगर आप मालूमात लेना चाहते हैं हमारे लाहौर के अंदर घरों के हवाले से कोई डील आप लेना चाह रहे हैं तो आप हमें हमारे कस्टमर के नंबर पे ज़रूर रब्ता करें और हमारे एक्सपर्ट एजेंट से इस डील्स के हवाले से मालूमात हासिल करें। अल्हम्दुलिल्लाह प्रॉपर्टी हेल्प हमेशा से ही अच्छे प्रोजेक्ट्स को मुतारिफ़ करवाती है और जितने भी लाहौर में अच्छे और ऑथेंटिक प्रोजेक्ट्स हैं हमारी कोशिश होती है वो आप तक लाई जाएँ और आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन दी जाए। मज़ीद अगर आप इसमें जानना चाह रहे हैं हमारे कस्टमर के नंबर पर रब्ता करके हमारे एक्सपर्ट एजेंट से अपनी रहनुमाई हासिल करें। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि आप लोगों की जो वीडियो को शेयर करने का और लाइक करने का जो अमल है उससे हमारे जितने भी प्रोजेक्ट्स की हम वीडियो बनाते हैं उस अमल में हमारी हौसला अफजाई भी हो सके। इसके साथ साथ हमें इजाज़त दीजिएगा और अपनी दुआ में याद रखें। अपने ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।